तो गाइस 1 दिसंबर को एनिमल और सैम बहादुर रिलीज हो रही है और एनिमल के एडवांस कलेक्शन ने अभी से टाइगर 3 के एडवांस कलेक्शन को बीट कर दिया है। तो टाइगर 3 अब कहां पर स्टैंड करने वाली है? तो गाइस इट विल नॉट बी अ 300 करोड़ फिल्म। सीरियसली टाइगर 3 यहां पर इंडिया से 285 टू 290 का लाइफ टाइम कलेक्शन करने वाली है, जो कि इसके बजट से भी कम है। तो यार अब तुम बताओ, टाइगर एक एक्शन और फ्रेंचाइज मूवी होने के बावजूद एक प्रॉपर बिजनेस क्यों नहीं कर पाई? आखिर कहां पर कसर रह गई कि ये अपना बजट भी क्रॉस नहीं कर पाई? कमेंट में बताओ और लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।